चलो लूना, मजा आने वाला है। देखो ये क्या हो गया, टायर तो बिल्कुल पंचर हो गया है। हाँ, मुझे भी लग रहा है कि ऐसा ही हुआ है। अब क्या करें? रुको, मुझे कुछ देखो, हम कितनी दूर आ गए। गांव कितना आज गाड़ी का टायर पंचर ही गया था, थक गए। हाँ, फाइनली पहुंच गए।